नमूनिया से परेशान सभी व्यक्ति जिसको तेज़ बुखार रहता हो, लगातार खांसी बनी रहती हो, सांस लेने में दिक्कत हो, इस वीडियो को पूरा देखें। बहुत ही कारगर चूर्ण है देसी। इसके लेने से बहुत ही जल्द आराम मिल जाता है। सौंठ, सूखा अदरक, काली मिर्च, पीपली, मुलैठी, तालीसादी पत्र, मिश्री, इन सबको बारीक पीसकर पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद 1 चम्मच चूर्ण और आधी चम्मच शहद दिन में 2-3 बार इस्तेमाल करें। बच्चों को इससे आधा नुस्खा बना कर दें। बहुत ही कारगर नुस्खा है। हम इस चैनल पर ऐसे ही देसी नुस्खे रोज़ अपडेट करते रहते हैं। हर एक बीमारी का नुस्खा जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे हर एक बीमारी के इलाज का पता चल सके।